आज मैं आपको माइक्रोवेव में डोसा बनाकर दिखाती हूँ। इसके लिए मैंने डोसा बैटर लिया है और आलू की चटनी है, फिर उसे खाने के लिए नारियल चटनी है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक नॉन स्टिक तवा चाहिए जो कि आपको माइक्रोवेव के साथ मिलता है। अब मैं क्या करूँगी, इस बैटर को लेके इसमें मैं फैलाने वाली हूँ। एक चम्मच की सहायता से या कटोरी की सहायता से आप इसे पूरा फैला लीजिए। बस इसे मैं 6 मिनट के लिए माइक्रोवेव मोड पे पकाने वाली हूँ। ये मैंने टाइम सेट कर दिया है। इसके बाद आपको बताऊंगी कि डोसा कैसा बना है। टाइम होने वाला है, अब मैं निकाल कर आपको बताती हूँ। मैं इसमें आलू लगा देती हूँ। कुछ लोगों को आलू में प्याज खाना पसंद होता है, आपको खाना पसंद नहीं है तो आप ना डालें। अब ये बहुत ही आराम से निकल जाता है बिना तेल के डोसा। देख रहे हैं, ये मेरा डोसा हो गया और ये हो गया उसकी नारियल की चटनी। आप सांभर चाहे तो बना सकते हैं। जो आप मेरे चैनल पे नए आए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मुझे बताइए कि ये डोसा कैसा बना। आपको और कोई सा वीडियो चाहिए आप मुझे बताइए, मैं उस रेसिपी को बनाकर आपके लिए डालूँगी।